गाइस एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिससे आप अपने मोबाइल से किसी से भी आउटस्टैंडिंग लेवल के प्रैंक कर सकते हैं, जो कि देखकर आपको 100% पूछेगा कि आपने ये कैसे किया। जैसे कि आप अपने मोबाइल से ट्रेन की हॉर्न बजा सकते हैं, साथ ही पुलिस या एम्बुलेंस वैन की सायरन बजा सकते हैं। काफी सारे चीजें आपको मिल जाएगा कुछ इस तरीके से। यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं तो इस तरीके से काफी सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएगा जो कि आप सिलेक्ट करेंगे और यहां से आप बजा सकते हैं। एंड इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए गूगल पे जाके सर्च करना होगा eatsuraj.in और पहला लिंक मिलेगा, इस पर क्लिक करिए और यहां सर्च बार पे टाइप करेंगे हॉर्न प्रैंक तो ये वाला पोस्ट मिलेगा। इसके अंदर जाके एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए। एप्लीकेशन को ओपन करके किसी भी साउंड के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे टच करेंगे तो ये बजना स्टार्ट हो जाएगा।